गेम बदल गया है। माइक बेकाबू हो चुका है। उसने अलेक्जेंडर के बंदे मार दिए हैं। जो चाहिए मिल गया। कॉर्नर्स। यस बॉस। ऑर्सन को मार दो। वो आपको मारने आ रहे हैं। तो तुम उन्हें मार दो। मैं सिर्फ डॉग्स ही नहीं संभालता। बहुत सही। वहाँ एक चॉपर है, पायलट मर चुका है। वही मिलते हैं। मैं आ रहा हूँ। नेथन। हाँ, नेथन, ग्रेग की सिक्योरिटी हमारे पीछे पड़ी है। तो उनसे बच निकलो। अच्छी बात, पीछे का हिस्सा